अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुश्ताक ऑटो सर्विस। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम 70 सीसी बाइक के हेड के अंदर से, इंजन के अंदर से जो टिक टिक की आवाज़ें आती हैं इसके बारे में जानेंगे। ये किस किस वजह से आ सकती हैं या क्या क्या वजूहात होती हैं इसमें और किन किन चीज़ों को चेक करना चाहिए। तो आइए वीडियो शुरू कर लेते हैं। हमारे पास यहाँ पर ये देखें, ये जो है कुछ सामान पड़ा हुआ है। यहाँ पर एक इंजन हमने खोला था, तो इस इंजन के अंदर से जो है काफ़ी ज़्यादा आवाज़ें आ रही थी। तो दोस्त ने जो है कुछ दिन पहले टाइमिंग चेन भी इसमें नया डलवाया। तो गोटें भी इसकी दोस्तों बिल्कुल नरम है, हार्ड नहीं है और तकरीबन पूरे साइज़ की है। और टाइमिंग चेन भी इसका बिल्कुल अच्छी हालत में है, नया डला है। लेकिन ये टाइमिंग चेन वगैरह डलवाने के बाद भी इसके अंदर से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ें आ रही थी। तो दोस्तों हमने जब हेड सिलेंडर को खोला, फिर हमने इंजन को भी खोल के देखना पड़ा। तो इसमें ये देखें, पिस्टन जो है यहाँ से सीज़ हो जाता है। CD70 हो या CG15 हो, जब पिस्टन यहाँ से सीज़ हो जाता है दोस्तों, तो इसके सीज़ होने की वजह से, छिल जाने की वजह से इसमें से टिक टिक की आवाज़ें आती हैं। तो इसके बाद अगर दोस्तों हमने हेड खोल के देखते हैं तो हेड के अंदर से जो ये केम जो है, इसके ये केम वाले ये जो हिस्से हैं, यहाँ से जिस तरह इस केम के घिस चुके हैं, ये देखें, ये केम वाला हिस्सा जो है काफ़ी ज़्यादा जो है इसके घिस के डाउन हो चुके हैं। इसकी वजह से प्रेशर भी कम हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा जो है टिक टिक की आवाज़ें और मुख्तलिफ़ किस्म की आवाज़ें आती हैं। ऐसे लगता है जैसे इसके अंदर से कनेक्टिंग राड की आवाज़ आ रही हो। तो दोस्तों इसके साथ साथ हमने इसके रॉकर देखे हैं, तो रॉकर भी जो है इसके ज़्यादा जो है कटे हुए हैं। जिस तरह केम घिसी, ये देखें, केम यहाँ से घिसी तो वहाँ से ये रॉकर भी जो है इसके घिस गए थे, काफ़ी ज़्यादा घिसे थे। और इनके घिसने की वजह से दोस्तों इसके टैपट भी बार बार लूज़ हो रहे थे और इसकी जो है इस तरह की आवाज़ें जो है, जिस तरह टाइमिंग चेन आवाज़ करती है या पिस्टन आवाज़ करता है, उसके साथ साथ इसके बहुत ज़्यादा शोर आ रहा था। तो दोस्तों इसका ऑयल पंप बंद हुआ या इसकी ये वजह हुई कि बाइक जो है धुआं मारता है और धुआं मारने की वजह से इंजन का ऑयल उठा लेता है। और ऑयल उठाने की वजह से दोस्तों इंजन में ऑयल जब ख़त्म हो जाता है तो फिर जो है इंजन बगैर ऑयल के चलता है। तो दोस्तों ये हमारे पास एक सही वाली केम रखी हुई है। यहाँ पे हम देखते हैं इसका, ये देखें, बिल्कुल काफ़ी ज़्यादा हैं ये वाले केम वाले हिस्से। और ये वाली जो कट चुकी है केम, इसके जो है काफ़ी ज़्यादा जो है घिसे हुए हैं और बहुत कम है इसके मुकाबले में, ये आप देख सकते हैं। और दोस्तों इसमें एक वजह ये भी होती है, बाज़ औक़ात जो है इनके बैरिंग जो हैं ये लूज़ हो जाते हैं। बैरिंग अगर लूज़ हो जाए तो उनकी वजह से भी जो है इंजन के अंदर से ये टैपट सही तरह सेट नहीं होते और जिस तरह टैपट की आवाज़ आती है उस तरह की आवाज़ आती रहती है। तो दोस्तों ये हमने सारी चीज़ें चेक करनी है। सारी ये चीज़ें चेक करने के बाद हम दोस्तों हेड के अंदर जो है वालों का मुआयना कर लेते हैं। वाल जो हैं ये हमारे लूज़ नहीं होने चाहिए। ये जैसे इसके लूज़ हैं वाल, अगर वाल ज़्यादा लूज़ हो जाते हैं, अगर ये बिलफर्ज़ हमारी ये सारी चीज़ें सही भी हों और वाल हमारे लूज़ हैं, तो फिर भी जो है बाइक के इंजन के अंदर से शोर आएगा, बाइक के इंजन के अंदर से आवाज़ें जो हैं मुख्तलिफ़ किस्म की आएंगी। और उसके साथ साथ दोस्तों हमने कनेक्टिंग राड को चेक करने का भी तरीका देख लेते हैं। कनेक्टिंग राड को जो है किस तरह चेक करना होता है। ये कनेक्टिंग राड वैसे बिल्कुल ठीक है, आवाज़ नहीं कर रहा है। बैरिंग भी इसके जो हैं ठीक हैं, बैरिंग जो है कोई किसी किस्म की परेशानी नहीं है बैरिंगन के अंदर। और यहाँ पे अगर हम कनेक्टिंग राड को चेक करें तो कनेक्टिंग राड को दोस्तों हमने इस तरह चेक करना है। यहाँ ऐसे पकड़ लेना है एक हाथ से और दूसरे हाथ से इस तरह इस पर हम लगाएंगे तो इसमें से आवाज़ आनी चाहिए। तो हम इसमें लगा रहे हैं तो दोस्तों इसमें जो है कोई आवाज़ पैदा नहीं हो रही है, बिल्कुल साफ़ है ये, इसमें कोई किसी किस्म की परेशानी नहीं है। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि इसके अंदर जो है इंजन में जो आवाज़ें आई हैं वो पिस्टन और रॉकर्स की, फॉलवर्स की आवाज़ें हैं। और टाइमिंग चेन भी इसका ठीक है। ये जो रॉकर इसके कटे हैं इनकी वजह से आवाज़ आई और ये जो केम कट गई थी इसकी, जो ऑयल ना मिलने की वजह से कटे हैं, ये सब ख़राब हुए हैं, तो इनकी वजह से आवाज़ें आ रही थी। तो दोस्तों बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि ये सारी चीज़ें अगर सही होती हैं तो बाइक का ऑयल पंप बंद हो जाए या बाइक में इंजन में ऑयल ना हो तो फिर भी आवाज़ें आती हैं। और ये इनकी कटने की वजह यही है, जो इसके अंदर ऑयल ना हो तो ये कट जाती हैं। बग़ैर ऑयल के जब ये खुश्क इंजन चलता है तो उसकी वजह से कट जाती हैं। तो दोस्तों ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, अगर इनका एहतियात करें, अगर इंजन ऑयल का लेवल टाइम पे चेंज करता रहे इंजन ऑयल और उसका लेवल बरकरार रहे और ऑयल पंप सही चलता रहे तो इंजन में इतना ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो। आपको इंजन के अंदर 70 सीसी बाइक के इंजन के अंदर किन किन चीज़ों की आवाज़ आ सकती है, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।